मुझे तो नहीं लगता है कि ये मुख्यमंत्री बनने लायक है। यूनिवर्सिटी में पढ़ने आए हो और बदल दिखा रहे हो। मुझे लगता है कुछ मुंह पका दीवारों को आग पहुंच गई है। उनकी सोच फटी हुई होगी, अब क्या कर सकते हैं। नमस्कार, अभिवादन स्वीकार कीजिए। ब्रजेश मिश्रा का आप देख रहे हैं द डिबेट और आज हम बात करेंगे एक मुख्यमंत्री की फटी हुई महिलाओं को लेकर, महिलाओं के पहनावे को लेकर। उत्तराखंड के नवनियुक्त मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने एक विवादित और एक खराब बयान दिया है। सामाजिक दृष्टिकोण से इसकी बेहद आलोचना हो रही है। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने जब त्रिवेंद्र सिंह रावत को उत्तराखंड से हटाया था तो ये उम्मीद की थी कि एक बेहतर, विनम्र, सौम्य और कम बोलने वाला मुख्यमंत्री वो उत्तराखंड भेज रहे हैं। लेकिन शायद ये भारतीय जनता पार्टी के आला कमान की चूक कही जाएगी कि वो तीरथ सिंह रावत को ठीक से भांप नहीं पाए और उनका आकलन नहीं कर पाए। विवादों में ये बहुत आगे निकल चुके हैं और इतना आगे निकल चुके हैं जहां आज पूरी भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ तीरथ सिंह रावत की वजह से और विशेषकर महिलाओं में बेहद बदनामी का सामना करना पड़ रहा है। बीजेपी के कट्टर से कट्टर समर्थक भी तीरथ सिंह रावत की घनघोर आलोचना उनके तीरथ सिंह रावत ने न सिर्फ रिप्ट यानी फटी हुई जींस पहनने को लेकर महिलाओं पर आपत्ति जताई, बल्कि उन्होंने बताया कि जहाज पे बैठने के बाद वो महिला को